कैसे इस लड़के ने अपनी बीवी के आने से पहले पूरे घर को जन्नत बना। दरअसल इस लड़के को इसकी पत्नी कुछ काम देकर जाती है जिसमें इसको अपने बच्चे को संभालना था और पूरे घर की साफ सफाई कर। पर यह बंदा मोबाइल चलाते चलाते भूल जाता है इसको अपने घर की भी साफ सफाई करनी है और थोड़ी देर में इसकी पत्नी घर पर आने वाली थी। अब ये बंदा जल्दबाजी में घर की सफाई करने लग जाता है, पर ये इतना आसान भी नहीं था क्योंकि इनके घर में पूरे 26 कमरे थे। तो आपको क्या लगता है, क्या ये घर की साफ सफाई कर पाएगा? वह देखने से पहले आप मंदिर और क्लब में से कहां जाना पसंद करते हो? जो मेरी तरह मंदिर जाना पसंद करते हैं वहीं इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। कृपया क्लब वाले नशेड़ी इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। देखो यार, ये बंदा तो पूरे घर की साफ सफाई करके अपने बच्चों को खिलाने लग जाता है।